गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ खुदा ताला के फजल करम से आप खुश खुरम होंगे और मेरी खुदा ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश खुरम रहें। दोस्तों, आज हम डॉक्टर एक्विज के नंबर्स में से आर नंबर 9 के मतलब जानेंगे कि आर नंबर 9 किस मर्ज़ के लिए इंतहाई मौजूद तरीन है और इसका होम्योपैथिक मेडिसिन का क्या तरीका इलाज है। आर नंबर 9 खांसी और काली खांसी के लिए इंतहाई मौजूद तरीन है। अब इसकी सिम्टम जानेंगे। सिम्टम जानने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट, जो लोग हमारे इस चैनल पर नए आए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें, वॉच करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि हमारी इस वीडियो से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। आर नंबर 9 ये एक होम्योपैथिक का डॉक्टर एक्विज का एक कम्बिनेशन है। इसमें ड्रोसरा, एपिकॉक, कैमोमिला, हायोसैमस, इलियम सीपा, ब्रायोनिया, ड्रोसरा, बेलाडोना, कोरल रूब्रम, स्टिक्टा, स्पोंजिया, कोकस कैक्टाई और क्यूप्रम एस्टिक, ये सारी मेडिसिन शामिल हैं और इन तमाम मेडिसिन को इकट्ठा करके एक कम्बिनेशन बनाया गया है। फेफड़ों की हवाई नालियों की सोजिश, नाक, गले और नरखरे की सोजिश, हवाई नालियों की सोजिश की वजह से होने वाली खांसी और बुखार, ब्रोंकाइटिस और काली खांसी खा किसी भी दर्जे की हो। काली खांसी जितनी मर्ज़ी पुरानी हो, पहली स्टेज पे हो, दूसरी पे, जिस मर्जी स्टेज पे हो, उसका इससे मुकम्मल इलाज है। दमा, सेल देख के मरीज़ों में खांसी की तकलीफ दे हमले, इन तमाम अलामात का मुकम्मल इलाज है। अब इसका तरीका इस्तेमाल, अगर खांसी की ज़्यादा शिद्दत हो तो 2-2 घंटे के बाद 10-10 कतरे दिन में 5 से 6 मरतबा इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जब मर्ज़ में बतदरीज कमी आ जाए तो फिर 10 कतरे सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम इस्तेमाल किए जा सकते हैं। फिर लगातार कोई 1.5 से 2 हफ्ते बीमारी के हिसाब से, अगर बीमारी ना ठीक हो रही हो, फिर ज़्यादा टाइम भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। गॉड ब्लेस टू ऑल।